हेलो गाइस, वेलकम टू द सेकंड हैंड गैरेज। सो आज हम रिव्यू करेंगे यूज्ड कार निशान माइक्रा। इट्स अ 2011 मॉडल इन डीजल। आफ्टर सो मैनी वीडियोस, सो फाइनली मैं आपके लिए एक फ्यूल एफिशिएंट कार लेकर आया हूँ। सो इस कार की हर जानकारी के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और स्टार्ट करने से पहले इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। सो फर्स्ट राउंड लेते हैं इसकी एक ओवरऑल लुक का। और लुक की बात करें तो नो डाउट इट्स अ वेरी कॉम्पैक्ट लुकिंग डैशिंग हैच। राइट नाउ आई हैव एक्स वी वेरियंट दैट कम्स विद स्मार्ट की। और की को पॉकेट से निकालने की ज़रूरत नहीं है, की पॉकेट में ही होनी चाहिए, जिसके थ्रू आप दिए गए इस ब्लैक बटन से कार को लॉक और अनलॉक कर सकते हैं। सो फ्रंट में स्पेस की बात करें तो सीटिंग पोजीशन ना ज़्यादा हाई है ना ज़्यादा लो है, एकदम कंफर्टेबल है। लेग रूम भी काफ़ी मिल जाता है और इंटीरियर आपको इस कलर में मिलता है, विच ऑल्सो लुक्स वेरी डैशिंग। रियर की बात करें तो रियर सीट्स आर ऑल्सो वेरी कंफर्टेबल। 3 नॉर्मल एडल्ट्स कैन सिट ईजिली, बट मिडिल पर्सन को थोड़ी सी लेग रूम में कमी मिलेगी। नाउ कम टू दी बूट स्पेस। बूट स्पेस पर भी दिए गए आप इस ब्लैक बटन से बूट को अनलॉक लॉक कर सकते हैं, कि आपकी पॉकेट में होनी चाहिए। बूट स्पेस की बात करें तो बूट एकदम परफेक्ट शेप में, आप इजीली स्क्वायर शेप में 2 to 3 बिग बॉक्सेस रख सकते हैं और लगेज ऑल्सो। गैस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो इसमें आपको मल्टी इंफॉर्मेशनल डिस्प्ले मिल जाती है, जो कि आपको पर लीटर एवरेज, डिस्टेंस टू एम्प्टी एक्सेट्रा फीचर्स बता देती है। राइट नाउ आई हैव एक्स वी वेरियंट, जो कि टॉप के नीचे वाला वेरियंट है, बट स्टिल इसमें आपको ऑल फॉर पावर विंडोज़, पावर साइड मिरर्स, कंपनी स्टीरियो, पुश बटन स्टार्ट, ड्राइवर एयर बैग एंड ऑल्सो इलेक्ट्रिकली फोल्डिंग साइड मिरर्स मिल जाते हैं। सो नाउ कम टू द राइड क्वालिटी। राइड क्वालिटी ऑफ दिस कार इज़ प्रीटी स्मूथ। क्लच, गियर और स्टीयरिंग की बात करें वो बोट लाइट है, आप इजीली ऑपरेट कर सकते हैं इवन इन ट्रैफिक कंडीशन। एंड टर्निंग रेडियस ऑफ दिस कार इज़ वेरी शॉर्ट, आप इजीली शॉर्टेस्ट एरिया में भी इस कार को फुल टर्न कर सकते हैं। गैस राइट नाउ आई एम ड्राइविंग डीजल वर्जन, तो मिड रेंज में आपको थोड़ा सा इंजन नॉइस और वाइब्रेशन मिलेगी। अगर दूसरी कार से कंपेयर करें तो उनके भी डीजल इंजन नॉइजी होते हैं, बट वो साउंड प्रूफ होती है, जिसकी वजह से कैबिन में आपको नॉइज़ नहीं आ पाता ज़्यादा। तो ये थोड़ी सी साउंड प्रूफ लेस है, तो इसलिए इसमें आपको थोड़ा सा इंजन नॉइस मिलेगा। गैस मेंटेनेंस की बात करें तो इट्स कम्स विद 1.5 लीटर 4 सिलेंडर टर्बो डीजल इंजन, जो कि आपको रेनॉल्ट और निशान की सभी गाड़ियों में यही डीजल इंजन मिलेगा, लाइक डस्टर, टेरानो, स्कैला, पल्स, बट विद डिफरेंट हॉर्स पावर्स एंड ट्रांसमिशन। स्पेयर पार्ट्स की बात करें तो ईजिली आपको एवरी लोकल शॉप में मिल जाएंगे एट रीज़नेबल प्राइस। अगर इसका कुछ एक्सपेंसिव है तो वो आपको एक्सटीरियर पार्ट्स मिलेंगे, लाइक साइड मिरर्स, हेडलाइट्स।
गाइस जैसे कि सुजुकी की लो बजट कार्स में आपको ख़राब सड़क पर कैबिन के अंदर नॉइज़ फील होता है, वो खड़कना स्टार्ट कर देती हैं, बट इस कार में आपको वो चीज़ नहीं मिलेगी। इसके शॉकर्स पोर्ट होल्स ईजिली एब्जॉर्ब कर लेते हैं। नाउ कम टू द परफॉर्मेंस। जैसे कि मैंने कहा, ये 1.5 लीटर 4 सिलेंडर टर्बो डीजल इंजन के साथ आती है, जो कि अराउंड 67 की हॉर्स पावर देती है। अगर बाकी कार से कंपेयर करें तो बहुत कम है, बट स्टिल जब आप इस कार को ड्राइव करेंगे तो आपको बिल्कुल बिलीव नहीं होगा, बिकॉज परफॉर्मेंस इज़ वेरी ऑसम। और जो सबसे बड़ी बात मुझे इस कार में अच्छी लगी है वो है टर्बो लैग। आपको इस कार में बिल्कुल नहीं मिलेगा। लो आरपीएम पर भी टर्बो रिस्पॉन्स करता है। एक्सीलेटर प्रेस करने पर एकदम आपको क्विक रिस्पॉन्स मिलता है। सो गाइस, सब सेकंड थिंग जो मुझे सबसे बेस्ट लगी है इस कार की वो है एवरेज मुझे 14-15 की एमपी मिली है ऑन एसी इन सिटी विद नॉर्मल ट्रैफिक। जिन लोगों की रिक्वेस्ट थी कि लो बजट में कोई फ्यूल एफिशिएंट कार बताओ, तो आप इस कार की ओर गौर कर सकते हैं। गाइस अगर ये कार सेल के लिए अवेलेबल हुई तो मैं आपको OLX का बाय लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दूंगा, आप चेक कर सकते हैं। और अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो तभी मैसेज ऑनर को करें। सो गाइस एट द एंड आफ्टर सो मैनी वीडियोस मैंने एक फ्यूल एफिशिएंट कार कवर की है इन लो बजट अराउंड 2 to 3 lakhs, और इस बजट में आपको पुश बटन स्टार्ट भी मिल जाएगा। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। प्लीज़ लाइक इट, मस्ट शेयर इट विद योर फ्रेंड्स जिनको यूज़ कार लेनी है, और इस चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी और कार्स की वीडियो के लिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।